जो लूट देख सकते हो मुझे 1 रुपीज़ पे पड़ा है ना भाई साहब। देखो ये जो लूट है ना, सबसे पहले मैं टेलीग्राम पे डाला था एंड जैसे गाइस आप लोग देख सकते हो टेलीग्राम का प्रूफ। टेलीग्राम को आप सब्सक्राइब कर लेना, इससे बड़ा बड़ा लूट डील आपको 1 रुपये का भी प्रोडक्ट सब कुछ आपको टेलीग्राम के अंदर देखने को मिलेगा एंड सब कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक मिल जाएगा। जैसे गाइस आप लोग देख सकते हो इसको मैं प्रीपेड मंगाया एंड इसको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ क्या है इसका अंदर। एंड जैसे गाइस आप लोग देख सकते हो MRP 399 लिखा है। देख सकते हो जो कवर है ना Realme 9 का है भाई साहब। इसको मार्केट पे लेने जाओगे तो 1 से 150 रुपीज़ पड़ेगा एंड जो कि मुझे 1 रुपये पे पड़ा। एंड भाई साहब आपको भी इस तरह की लूट देखने को मिलेगा। इसके लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना जिसका लिंक आपको कमेंट के अंदर मिल जाएगा।